देखिए हम लोग ड्रिल मशीन के मदद से गोल राउंड बनाने वाले हैं। ये देखिए होल ऐसा मान लेना है, वैसे आरी पत्ती फंसा लेना है और लकड़ी को ड्रिल मशीन में बैठाने के लिए ये हो थोड़ा सा पतला कर लेना। उसके बाद ड्रिल मशीन में लग के रेडी हो गया अपना। अब होल मारते हैं। देखिए गोल हो गया बड़ी आसानी से। ऐसे आप लोग भी कर सकते हैं।